हेलो एवरीवन नमस्कार वेलकम टू माय चैनल लोरी छोटराय आज भिडियोटी हूँ आपण मैंने निश्चिंत जानीपे कौन सकाल 6टा आम बाहर कोरापुट जीव बोली आमको रास्ता जमारे भी जना ना केमती कौटिकी जीवु कौन करूँ कि जना मैप रे मारिकिना जीवु हेले माओवादी एरिया समस्ते एमती कहते पूरा कन्फ्यूज में ही जाऊँ ताहले देखिए माओवादी हमको धरुचंती ना नहीं चलू पटियर आरंभ कलु आमर यात्रा कोरापुट को होती पप्पी सांग माने मोर बुचनाना और वाइफ होती मोर बुचनानी ट्रिप पूरा जीवार पचर सब बड़ हाथ अच्छी बुचनाना और बुचनानी कहीं से आमको फास्ट कही कि कोरापुट जी आम कन्फ्यूज थी कि छोट छुआ अच्छी पुओ तो आम जीवु जीवुनी एमती एक्चुअली फाइनाली आम जाऊँ खाली आम फास्ट पटेरू बाहर के खोर्धा पर्यटन गलु खोर्धारू चिलिका चिलिकार गोपालपुर गोपालपुर छत्रपुर तापरे ब्रह्मपुर तापरे दिगपहंडी तापरे तप्तपाणी रायगड़ा तापर आमे गलु आमर डेस्टिनेशन प्लेस सिमिलीगुड़ा को सिमिलीगुड़ा ठू कोरापुट हूँ 20 किलोमीटर आम से कहीं मार्केट आउ सब भल था खावा पीवा होटेल भी भल था तो आम से रहीगलु मैंने जदि कार जावाक चाहते आपण मैंने निश्चिंत वीडियोटा देखी किसी इनफॉरमेशन पाइजे बोली भावुची कोरापुट को रास्ता पूरा बहुत बढ़िया ही थिला कोठी भी टिके नाको भी खराब नहीं बहुत बढ़िया रास्ता थिला कोरापुट को प्राय 600 किलोमीटर्स थिला आमको जावाई आमको पूरा 12 घंटा लगिला आम सकाल 6टारे बाहरलु और से पूरा संध्या 6टारे ही पहुँचलु भर आम ब्रेकफास्ट में खाई और मो पुओ को भी खुआई एमती 12 घंटा ही लगी आमको पूरा।
कोरापुटा ना गोटे बहुत बढ़िया नेचुरल प्लेस से आर्टिफिशियल किसी भी नहीं और सब जगह गुड़ा पूरा नीट एंड क्लीन मस्त लगे पूरा नेचर टाक फिल कला भाया लगे बढ़िया लगे एक्चुअली कोरापुटा सतरे मजा ही आ गया कोरापुट ट्रिप रे। देखा तो भितर केवल माने केवल खाली सीनेरी ही देखा एत बढ़िया लगुच नेचुरल प्लेस मस्त लगुला एक्चुअली जावाई भी रास्ता भी भल था मस्त लगुला। एक्चुअली आम 600 किलोमीटर्स गलु पाखापाखि हेले भी टिके भी बोर हेनु आम एत बढ़िया लगुला से जगटा। भितर पूरा नेचुरल और नेचुरल प्लेस ही थी तो आम टे फोटो शूट करदेलु से किसी मेमोरीज से गुड़ा आपण मान सहित पूरा शेयर कर दे। देखो से पृथ्वी गुच्चू नाना भर एमती गेल चलती फाइनाली आम आसिक पहुँच जाइए पूरा शिमिलीगुड़ा रे। देखिए पूरा वेदर से चेंज माने बहुत ठंडा लगता आम गला को वर्षा भी होता से आम से होटेल बुक करना चलू आम रूम को। बहुत टायर्ड हो जाइए तो मुझे वीडियो कर पारे मुझे नेक्स्ट वीडियो रे निश्चिंत रूमटा देखी ताहले जदि आपण मो वीडियो भल लगी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने जमार भूलिए। सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू फॉर वाचिंग। बाय।